बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं एक व्यू टूरिस्ट व्यू पॉइंट पर हूँ। इसका नाम बुड़तला युगू बुड़तला है। ये एक तकरीबन गांव से 1 घंटे की हाइकिंग पर है। और आज मैं एक घर का पुराने कदीम घर के बारे में बताना चाहता हूँ। आज ये तकरीबन 19वीं सदी में बना हुआ है और ये हमारे आबा व अजदाद ने बनाया है और ये बहुत मुफीद है। और आज इसमें हम लकड़ी रखते हैं और जब भी हम यहाँ आते हैं यहीं पर स्टे करके चाय शाय बनाते हैं और पीते हैं। और यहाँ बहुत खूबसूरत है। हमारे आबा अजदाद यहाँ बकरियाँ चराते थे और घास काटते थे और यहीं पर गुजर बसर करते थे। इसीलिए हमें आज के हमारे आबा अजदाद के रूल्स को नहीं भूलना चाहिए। तो आज यही कदीम एक घर था, इसी के बारे में हम आपको बताना चाहते थे। वस्सलाम।